Hello everyone, this is day 3 of our St. Petersburg visit. These guys, we are waiting for the bus and सामने देखो, सामने कुछ ट्रामबाई है, देख लो, सिग्नल हो चुका है, अभी हमको जाना होगा। वो हमारा गाइड जो सबसे आगे चल रहा है, ये गाइड क्या लिखे? ऐसी वाली बस से बैठना है, इसको क्या बोलते हैं? ट्रामबाई। यस गाइस, 3 नंबर आगे काफ़ी वेट करने के बाद, पूरा 10 मिनट वेट करने के बाद हम लोग की बस आ गई है। हमारे सामने से ही बस छोटी 3 नंबर पहले। अभी हम आए हैं मारिंस्की थिएटर एंड ये टाइम ही देता है। अभी हम आए हैं नोवोगोदनी बाजार। ये बाजार जिसको बोलते हैं हॉरेस आइलैंड, जो चारों तरफ रिवर है, इसकी नेवा रिवर, उसके बीच में ही आइलैंड है। तो हम पहले चलते हैं बाजार। वो गली है जहाँ पर अंडरग्राउंड कैफे हैं, छोटे छोटे कैफे हैं, उन्हें देख लिया है। And this is exit. ये है नेवा रिवर और वो है ब्रिज, जो पायलट ब्रिज जो खुलता है। और पार हमें आइलैंड के पार हमें जाना है, कल्पी फॉल आइलैंड जाना है। बाकी अभी हम जा रहे हैं साग कैथेड्रल। गाइस, ये है पेड्रो कैथरीना, आई डोंट नो हूँ, बट इनकी वजह से बाकी सारे लोग आगे निकल चुके हैं और मैं पीछे रह गई हूँ, तो मुझे उन तक पहुँचने में थोड़ा टाइम लगेगा। ये है साग कैथेड्रल, ये चर्च है यहाँ का, बहुत फेमस चर्च। लेकिन आगे से है हमको अभी मालूम पड़ा। हाँ, तो विष्णु क्या लिया है तुमने अब तक? मैंने थोड़ा सामान लिया राशि में। ये कुछ है जो शायद नेकलेस टाइप कुछ गले में पहनने का, और ये है ईयरिंग्स। ये तुमने लिए हैं? मेरा मन कर रहा है ये लेने का। ये सोवेनियर्स की शॉप है जो आप देख सकते हैं। यहाँ